हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द फिश इन्फो। आज का वीडियो हम एक हैप्पी नोट के साथ स्टार्ट करेंगे क्योंकि आज के वीडियो का टॉपिक ही कुछ ऐसा है। आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है द ब्लड पैरेट सिकलेट। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं मेरे पास ब्लड पैरेट सिकलेट का एक पेयर है जो कि है एक मेल और एक फीमेल। आप सामने देख सकते हैं एक्वेरियम में, और मेरे पुराने वीडियो में भी मैंने इसको अच्छे से डिस्प्ले किया है। पर मैंने आपको पहले प्रॉमिस किया था कि मैं इस पर एक दिन अच्छे से डिटेल में वीडियो लेके आऊँगा, तो आज मैं ब्लड पैरेट सिकलेट के ऊपर वीडियो लेके आया हूँ। मेरी जो ब्लड पैरेट सिकलेट का पेयर है वो लगभग 2 साल के हो गए हैं दोनों, और उनको मैं बहुत छोटे साइज़ का लेके आया था। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको वीडियो में, बट आज के वीडियो में हम इनका पुराना एक मेरे पास छोटा सा क्लिप भी है, वो भी देखेंगे कि वो सच में कितनी छोटी थी और अभी वो कितनी बड़ी हो गई हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको पहले ब्लड पैरेट सिकलेट के बारे में कुछ बता दूँ। ये जो ब्रीड है ये हाइब्रिड टाइप की फिशेस हैं जो कि मिडास और रेड हेड फिश को मिक्स करके अब हाइब्रिड क्रॉस करा के डेवलप की गई हैं। बेसिकली ये रेड, येलो, ऑरेंज एंड ग्रे कलर में पाई जाती हैं। तो इन सब कलर के अलावा अगर कोई भी कलर की ब्लड पैरेट फिश आपको किसी भी शॉप पे दिखती हैं तो प्लीज़ आप अवॉइड करें कि उसे ना लें, क्योंकि वो जो होती हैं ओरिजिनल कलर नहीं होता उनका, वो इंक्ड होती हैं। इंजेक्शन का यूज़ करके उनमें कलर इंजेक्ट किया जाता है जिससे उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं अपने पैरेट फिश पे फोकस करता हूँ और इसकी पूरी डिटेल आपको प्रोवाइड कराता हूँ। फ्रेंड्स, फ़िश कीपिंग की हॉबी मुझे लगभग जब मैं 9th क्लास में था तब से है। मेरे को आज भी याद है कि जब मैं 9th क्लास में था तब मेरे डैड ने मुझे मेरा फर्स्ट एक्वेरियम ला के दिया था। बहुत ही छोटा था वो, उसका साइज़ बहुत ही छोटा था, बट वो फर्स्ट एक्वेरियम आने की खुशी कुछ अलग ही थी, मैं उसको बयान नहीं कर सकता। तो मैं लगभग 4 साल उस एक्वेरियम में मैंने गोल्ड फिश ही रखी थी। गोल्ड फिश या फिर जो भी नॉर्मल फिशेस होती हैं वो रखा था मैंने। आपको मैं कभी दिखाऊंगा फ्यूचर में उस एक्वेरियम की क्लिप्स। आइए शुरू करते हैं, डिटेल में देखते हैं कि हमारे ब्लड पैरेट की डिटेलिंग कैसी है। तो आप जैसा कि देख सकते हैं, इसके स्केल्स आप देखिए कितने अच्छे से डेवलप्ड हो गए हैं इसके स्केल्स, और इसका साइज़ आप देखिए, साइज़ कितना ज़्यादा मतलब इसने ग्रो किया है इन 2 सालों में। एक काम करते हैं, हम चलते हैं थोड़ा फ्लैशबैक में, और इसके साइज़ को आप पहले अच्छे ध्यान से देखिए, ताकि आप जब मेरे फ्लैशबैक मतलब जब मैं इनको पहली बार लेके आया था तब ये कितने छोटे छोटे थे आपको पता चलेगा कि और इन्होंने कितना ग्रोथ किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं फ्लैशबैक में और मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल में ये कितने छोटे थे और अभी इन्होंने कितना साइज़ गेन कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये वीडियो मैंने अपने पुराने मोबाइल फ़ोन से शूट किया था जब मैं इनको पहली बार फिश स्टोर से लेके आया था। तो आप देख सकते हैं इनका साइज़ कितना ज़्यादा छोटा था, अभी कितना ज़्यादा बड़ा है। इतने छोटे साइज़ में आप वो डिफरेंस भी नहीं बता सकते कि कौन मेल है कौन फीमेल है। थोड़ी साइज़ गेन करने के बाद ट्यूब देख के आप, फीमेल में जो होता है ट्यूब होता है जिससे वो अंडे ले करती है, वो देख के आप डिफरेंस बता सकते हैं। बट इतने छोटे में बताना बहुत ही मुश्किल होता है, जबकि इसमें ट्यूब है, पता नहीं कैसे, बट ये जो छोटी साइज़ मेरी फीमेल इतनी छोटी थी तब भी ट्यूब दिख सकता है। जैसे कि आप अच्छे देखोगे तो आपको दिख जाएगा। जब आप इनको पहली बार लेके आओगे तो आप ये एक्सपेक्ट बिल्कुल भी मत कीजिए कि अभी जैसे मेरे एक्वेरियम में ये आराम से तैरते रहते हैं, बाहर रहते हैं, तो वैसे रहेंगे। अगर आपके एक्वेरियम में हाइडिंग स्पेस है तो ये उसके पीछे छिपे रहेंगे। ये कुछ टाइम लेते हैं अपने आप को थोड़ा फ्रेंडली बनाने के लिए आपके साथ, लेकिन कुछ दिनों बाद ये आपके टैंक में बहुत ही अच्छे से घूमेंगे, बहुत ही आपका टैंक जो है बहुत ही अट्रैक्टिव दिखेगा। लेकिन आप स्टार्टिंग में प्लीज़ एक्सपेक्ट ना करें कि ये फ्रेंडली दिखेंगी। तो आप साइज़ देखिए इनका कितना ज़्यादा छोटा है फ्रेंड्स, और अभी ये कितनी ज़्यादा बड़े हो गए हैं। तो चलिए अभी की वीडियो पे फोकस करते हैं। तो अभी देखिए आप देख सकते हैं कि हमारी जो पैरेट फिश थी वो कितनी छोटी थी और अभी आप देखिए कितनी बड़े बड़े हो गए हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मेल के जो ऊपर सिर पे जो है एक हम्प होता है, वो थोड़ी जब बड़ी हो जाएंगी तो हम्प निकल जाता है, उभार टाइप का एक रहता है। ये जो पिंक आपको दिख रहा है, ये पिंक कलर का, तो ये मेल की खासियत होती है। फ्लावर हॉर्न में भी थोड़ी सी रहता है, पर उसके में बहुत ज़्यादा रहता है, इसमें थोड़ा सा आप देख सकते हैं उभार है। और फीमेल में मैंने आपको पहले ही बताया कि एक ट्यूब होता है, वो अभी मेरे फीमेल में बिल्कुल विजिबल है वो ट्यूब। छोटे में उतना मुश्किल होता है डिफरेंस कर पाना, लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि मेल एक तो मेल की साइज़ जो होती है फीमेल के साइज़ से एकदम डबल होती है। तो आप इजीली देख के, बड़े ब्लड पैरेट सिकलेट को इजीली देख के आप बता सकते हैं कि हाँ ये मेल है और ये फीमेल है। तो आइए मैं आपको फीमेल का ट्यूब दिखाने की कोशिश करूँगा। फोकस कर पाना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि ये हमारे टिन फॉल बॉक्स जो हैं हमारे वीडियो में
बार बार बीच में आ जा रही है, बट चलिए फिर भी मैं ट्राई करता हूँ, शायद दिख जाए। आप देख सकते हैं साइज़ में डिफरेंस पहले के और अभी के, कितना ज़्यादा डेवलप्ड हो गया है हमारा मेल। और उसकी फिन्स भी बहुत ही अच्छी हैं। ये देखिए ट्रिपल चिन इसमें डेवलप हो गया है। चिन्स आप देख सकते हैं एग्रेसिव होती है। और जब छोटी रहेंगी तो आपको पता नहीं चलेगा, लगेगा कि नहीं ये किसी फिश के साथ रह सकती हैं, लेकिन बड़े होते के साथ ये एग्रेसिवनेस अपना दिखाने लगती हैं। इन्होंने मेरे 2 एंजल फिश को मार दिया है। पहले मैंने सोचा था कि एग्रेसिव बिल्कुल भी नहीं है, हैंडल कर लेंगे, बट ऐसा नहीं हुआ। इन्होंने मेरे को गलत प्रूफ कर दिया। तो आइए हम फीमेल पे फोकस करते हैं और मैं आपको वो ट्यूब दिखाने की कोशिश करता हूँ। वाइट कलर का ट्यूब आपको दिख रहा होगा, एक सेकंड, ये देखिए फीमेल के बॉडी के नीचे वाइट कलर का ट्यूब है। ये तो यही वो ट्यूब है जिससे फीमेल एग अंडे देती है ब्रीडिंग के बाद। तो ब्लड पैरेट में ये रहता है कि फ़ीमेल जो होती हैं बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल होती हैं, हाईली फर्टाइल होती हैं। वो अंडे देती हैं, लेकिन कभी भी अंडे जो होते हैं हैच नहीं होते, क्योंकि इनका जो मेल जो होता है, मेल इनका बिल्कुल भी फर्टाइल नहीं होता है। ये आप देख सकते हैं मेल, तो मेल में फर्टिलिटी बहुत ही कम होती है। पहले अभी आप इसका साइज़ इतना है, कुछ ये जब फुल ग्रोन हो जाएगा तो ये और साइज़ गेन करेगा। अभी ये थोड़ा सा साइज़ बचा है, इतना साइज़ लगभग ये गेन करेगा। ये अभी जितना साइज़ है उससे इतना ज़्यादा गेन करेगा वो साइज़ लास्ट में। तो इनका जो एज होता है वो लगभग 10 to 15 ईयर्स तक ईज़िली रहते हैं, अगर आप इनको अच्छे कंडीशन में देखेंगे। तो आइए हम अब टॉप व्यू में देखते हैं कि ऊपर से देखने पे हमारे मेल और फीमेल कैसे दिखते हैं। तो ये देखिए, ये हमारे एक्वेरियम का टॉप व्यू मैं पिछले वीडियो में भी आपको दिखा चुका हूँ। अगर आपको मेरी पैरेट फिशेस को डिटेल में देखना है तो जब हाउ टू क्लीन योर एक्वेरियम जो मेरा वीडियो है उसको देखिए। उसमें मैंने जब मैं इनको बाहर निकाला था तब अच्छे से दिखाया है। आप देख सकते हैं पिंकनेस और हम्प जो है मेल पैरेट फिश की इससे अच्छे से विजिबल है। ऊपर से देखिए उभार टाइप का जो आपको दिख रहा है वो होता है, ये मेल में ही नहीं होता है। और इनका जो है ब्रीडिंग डिफेक्ट होता है कि इनका मुंह जो है वो पूरा बंद नहीं हो पाता है, मुंह जो है इनका हमेशा खुला रहेगा। तो आइए बंद कर देते हैं कैप को। हाँ, तो मैं बोल रहा था कि इनका मुंह जो है वो हमेशा खुला रहता है, वो इनके ब्रीडिंग डिफेक्ट है। तो इसलिए फॉरेन कंट्रीज़ में इनको ब्रीडर्स रखते नहीं हैं, बट इंडिया में हमारे ये ईज़िली अवेलेबल। आप देख सकते हैं ये जो ग्रीन घास थी वो पहले यहाँ थी इस वुड के पीछे, लेकिन अब जो है इन दोनों ने उसको वहाँ से उठा के यहाँ पे रख दिया है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आपके एक्वेरियम में आप डेकोरेशंस करेंगे और ब्लड पैरेट उसको कुछ नहीं करेगी, तो आप ऐसा बिल्कुल मत सोचिए। वो अपने हिसाब से डेकोरेट करती हैं एक्वेरियम को, जहाँ चाहती हैं वहाँ ग्रास या फिर जो भी आपका डेकोरेशन रहेगा उसको प्लेस करेंगे ये। तो डेकोरेशन आप लाइव प्लांट तो बिल्कुल नहीं लगा सकते, ये वो एक दिन में उसको पूरा डिस्ट्रॉय कर देगी। इसलिए मैंने ज़्यादा डेकोरेशन रखा भी नहीं है। न स्टोन्स थे बट मैंने निकाल दिया है, और ग्रास बस रखा है, वुड रखा है, ताकि जब मैं न्यू फिश उसमें इंट्रोड्यूस करूँगा तो वो उसमें छुप सकती है अगर छुपना चाहे तो। हाइडिंग स्पेस वेरी इंपॉर्टेंट होता है एक्वेरियम के लिए फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा आप इस बात को। तो ये देखिए हमारी पैरेट फिशेस कितने अच्छी तरीके से डेवलप्ड हो गई हैं। आप भी अगर इस तरह से वाटर क्वालिटी का और खाने पीने का इनका ध्यान रखेंगे तो आपकी पैरेट फिशेस भी ऐसी हो सकती हैं। इनको रखने में ज़्यादा कोई दिक्कत होती नहीं है, ज़्यादा डिमांडिंग फिशेस नहीं है, बट वाटर क्वालिटी का तो आपको हर फिश के लिए ध्यान रखना पड़ेगा। तो इनमें भी कुछ इसी तरीके से है, बाकी कुछ स्पेशलिटी है नहीं, बहुत ही अच्छी फिश होती हैं। अगर आप इनको सिखाएंगे, कुछ एक्टिविटीज़ करती हैं ये फ्लावर हॉर्न में, जैसा आपने देखा होगा, तो थोड़ा बहुत एक्टिविटीज़ करती हैं। नॉन वेज टाइप की फ़िश होती हैं बेसिकली, ये प्रेडिएटर्स जिनको बोलते हैं। तो ये वेज टाइप की फ़िश के साथ नहीं रख सकते आप। हाँ, अगर कोई फ़िश बहुत ही ज़्यादा तेज़ है जैसे टिन फॉल बाब्स, ये दोनों के साथ रह लेती, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा तेज़ है, कोई प्रेडिएटर फ़िश भी उनको नहीं पकड़ पाती। इसलिए आप उनके टैंक में सेलेक्ट करने से पहले आप उस फिश के बारे में अच्छे से पता कर लें। सो फ्रेंड्स, इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ गिव इट अ थम्स अप एंड शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। और भी मैं ऐसी वीडियो लाते रहूँगा अपनी फिशेस पे, और एक वीडियो मैं और लाऊँगा अपने पैरेट फिशेस पे बाद में। तो आप प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और कोई भी क्वेरी किसी भी फिश के से रिलेटेड हो सो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। थैंक यू फॉर वॉचिंग, थैंक यू।